हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि फ्रेंड्स आप लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो आज मैं क्या कर रही हूँ। आज मैं अपने जो मिट्टू रानी है, मिट्टू रानी का पांख काट रही हूँ। मैं पांख तो काटने के लिए कैंची लाया, वो कैंची पे धार नहीं है तो ये कैंची को चेंज किया। पांख तो नहीं काट पाया लेकिन मुझे काट लिया। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी नया एक कैंची लेके आया। नया कैंची से इसका पांख मैं काट रही हूँ। इसका पांख काटने में मुझे कितना प्रॉब्लम हुआ आप लोगों को पता है। मुझे कितना बार काटा मिट्टू रानी ने। देखिए कैंची को कैसे पकड़ा, ये देखिए देखिए कैंची को भी पकड़ लिया। उसका पांख काटने के लिए मैं गई, उल्टा मुझे भी काटा और कैंची को भी ऐसा पकड़ा कि छोड़ने का नाम भी नहीं ले रही है। देखिए आप लोग खुद देख लीजिए। जैसे ही मैं कैंची को छुड़ाने जाती हूँ मुझे काटते हैं। देखिए कितना गुस्सा, मिट्टू को बहुत गुस्सा आया। हमारा मिट्टू रानी को बहुत गुस्सा आया है। देखिए छोड़ते तक नहीं कैंची को, कितना गुस्सा किया। देखिए फ्रेंड्स, देखिए भतीजा को भी काटा, मुझे भी काटा। हिबा इधर बैठे बैठे देख रहे थे। तो अभी एक पांख को मैंने काट लिया। अभी दूसरे साइड का जो पांख है वो साइड का पांख मैं काटूंगी। लेकिन ये तो सभी को काट रही है। देखिए तो गुस्से से तो वो देखिए सभी को काटने के लिए रेडी है। और मैं दूसरे साइड से दूसरे पांख भी काट लिया। तभी फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर और भी थोड़ा कुछ बाकी है, वो भी काटूंगी। काटने के लिए गए तो देखिए फिर से कैंची को पकड़ा। कैंची छोड़ने का नाम नहीं लेती है। मैं ज़्यादा ज़ोर से खींच भी नहीं सकती क्योंकि उसका पैर काटेंगे, इसीलिए ऐसे ही रख दिया। बाद में छुड़ा लिया कैंची को, बाद में अच्छी से साइज करके दिया। देख लीजिए आज का हमारा वीडियो में बस मिट्टू का पांख काटने के लिए वीडियो बनाया। और देखिएगा पांख काटने के बाद घर पे छोड़ दूंगी तो उड़ के किसी के घर पे नहीं जा पाएंगे और पैर पे भी नहीं उठ पाएंगे। क्योंकि पहले बार एक बार किसी ने छोड़ दिया था तो वो चले गए थे, 26 घंटे बाद आए थे। इवनिंग टाइम को गए थे, सुबह से फिर से इवनिंग टाइम को चले आई है घर पे। डायरेक्ट रूम पे आके बैठे हैं। इसी वक्त हमने फिर से पकड़ा इसको। तो अभी देखिए उसका तो पांख काट दिया, दोनों पांख। तो गुस्सा से साइड पे गए हैं और मुझे देखिए काट के ब्लड भी निकल रहा है इससे। मुझे काटा, बहुत बार काटा। बस मेरी तो 5 उंगली पे निशान है। मिट्टू ने काटा। जब मैंने उसको उसका पिंजरा से निकाला तभी मुझे काटा, काट के ब्लड निकाल दिया। अभी देखिए कितना गुस्सा है, आसपास भी नहीं आ रही है। देखिए मैं कितना बुला रही हूँ इसको तो भी नहीं आ रही है। हिबा भी है यहाँ पर, वो गुस्सा से देखिए कैसे बैठे हैं। राग করিস না, আয় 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 আয়। মাকু কইতেছে বনি জামারে দইরে পাক কাটি দিছে, গৃহস্থ কোনে গেছে। পাক না গড়াম হারা না দে এই যে দইরা ছিল যে একলা গোড়া গোপরে চলো আই কামড়া বেরেছে উড়াল দিবার ভালো রাখ না কে ওলা আরে না কে ডাবার মার না দাওর দিনা উড়াও না, উড়াল দেয় ওরা কে উন্ডা বাটি বানা চুমন বলো দিদি সে গোলাপ দিয়ে হ্যাঁ কাটি উঠছি থপে চলো চুমন থপে হাত দা, থপে হাত দা। তুমিও দাও না দিব। মিট্টু মিট্টু এটা খোদ না দিন এসে দাও। দাবলা দি হে হ্যাঁ দাবলা দে
এ তারা দিন তোমার খাবলা দেবো। মিট্টুক ডাক দাও, মিট্টু মিট্টু তাই খোলা হাওয়া খাই অল্প নে হরুক। মিট্টু মিট্টুর যে ভাল লাগতেছে রোদের মধ্যে বসে ই করে ভাল লাগতেছে দেখো। থাক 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 ও খেলাবার দাও, ও খেলাবার দাও। তোমার হাতে খেলাবো, তুমি কথা কও আর হাতে। মিট্টুর নাম মানে কি? মিট্টু রানী ডাক দছে আইসো মিট্টু রানী। উলেলা যাবো না পাক খাইতে দিছি। দেও উপরে চলে দেও দেও। না দেখি খাঁচাই আছে নাকি? খেলাই ও খাবো না তো রে সেরা হার না ও তো ও উড়ে যাবে নিয়ে যেতেছে যাবার পাইতেছে না। কে বানি উইলা জানা বহা মিঠুর তো কথা কোয়া। ও ধলা ধলা চোখ। এই দেখ কামড়ায় দেখ মিঠু শোনা এই যে কথাই গান যাবো রে এটি কথাই গান যাবো কিন্তু আকাশ দেন যাবো না। আকাশ ধান যাবো না দেখাইছে এদিন সেদিনকে না উড়ে উড়ে দেখাইলো। কোলে আয় কোলে আয় দিব দেখি সবাই সরা সুদা না আছে তা মাসে তুই আসা থাকি করে তাহলে আটা মানে বুলিটা হয়ে গেল বলে বেকা নাই যে খাসা থাকে না। আয় আয় এই যে বিস্কুট খা। আসি নে গুড় মুড় দেখছে এখন আর কিছু না আয় আয় এ মুসাই থাকবো তোরা হলে উঠে পারো ওইলে তো না এ আমি হাতে নিছেন তো কি বগর কামড়া রক্ত রাগ করছে তারা পাহা কাটিয়ে দিছে। আর পাহা কাটার আগেই আয় আয় এই আয় রাগ লাগু খানা তেলা গোসের বিসি বিসি আয় আয় রাগ করছে তে লাগু নাই রে বিসি খাই খালি বিজি বিজি তো রে বউ একলাই খাই হ্যাঁ এক বাই করে দেন নাকি এটা স্ট্যান্ডার্ড মানে চিবিটা খালাই খালি বিসিটা লাগে। হ্যাঁ রাগ করছে আমার ডঙ্গে কেরা ধরছে বুঝছো ছেড়ে দিছিলাম না খা খা তারপর দিন এক রাতে খাই তারপর